very special event, and I'm very excited that I'm getting to share the stage with my father, with Mr. Irfan Khan, and the amazing cast and crew of the films that have been turned into books, which is obviously Maqbool, Omkara, and now Heather. Tabu Ma'am is here, KK Sir is here, Shraddha is here. So everybody, it's just amazing to share the platform with these phenomenal performers. I'm so happy that there is excitement around Heather, because when you start making a film like Heather, you really don't know about how it will be received or how it should be released or how many people will be excited to see it. It could be a lot, it could not, you really don't know. You're just trying to do something that you really, really feel is special, and you believe in it and you want to participate in it, and you want to enrich yourself as an actor by getting the opportunity to be a part of something like Heather. So it's been a nervous couple of months for us. We knew that people were appreciating the promo when it started, but Thursday is still a couple of days away. We're still promoting the film. But yes, whoever has seen the film has been overwhelming with their love and support for it. अभी responses आ रहे हैं धीरे-धीरे और बहुत ही positive responses आ रहे हैं. I don't know what to say. मुझे बस मौका मिला इस film में film का हिस्सा बनने का, तो it's a very big deal for me. And I'm really really happy. बहुत ही खुश हूँ that Vishal sir has taken me in this film. तो मुझे लगता है कि everything is just perfect. काफ़ी सारे directors ने हमारी film देखी और उन्होंने बहुत अच्छी चीज़ें कही, एंड दे वर रियली रियली इनकरेजिंग और बहुत ही स्वीट थे. बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें कही, सो इट ऑब्वियसली आपको बहुत अच्छा लगता है. मुझे बहुत ही इस किस्म का रिस्पॉन्स मुझे कभी भी नहीं मिला है, और स्पेशली जो मेरे दोस्त डायरेक्टर्स हैं, जो मेरे कंटेम्प्रेरी डायरेक्टर्स हैं, उनसे इस तरह के रिस्पॉन्स आना, ऐसे इमोशनल रिस्पॉन्स आना मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है. अनुराग बासु, अनुराग कश्यप, इन लोगों से मुझे कभी भी, मैंने इतनी फिल्में बनाई हैं, इस तरह का इमोशनल सपोर्ट एंड इमोशनल रिस्पॉन्स मैंने आज तक कभी नहीं देखा, तो आई एम रियली ओवरवेल्म्ड विद दैट. I'm a big fan of Vishal Bhai's work, having worked with him in Omkara. बहुत मज़ा आया उनके साथ काम करके, और मुझे लगता है कि उनकी जो एक स्टाइल ऑफ सिनेमा है हमेशा कुछ अलग रहती है, कुछ इंटरेस्टिंग करते हैं, क्रिएटिव करते हैं. तो आई एम वेरी एक्साइटेड टू सी हैदर एंड सी कि विशाल भाई ने इस फिल्म में क्या जादूगरी की है. मुझे फिल्म बहुत इम्पोर्टेंट लगी है, मुझे फिल्म बहुत एंगेजिंग लगी है. ये और विशाल साहब का तीसरा अडेप्टेशन है. अडेप्टेशन बहुत खूबसूरत है, इट्स एक्सेलेंट परफॉर्मेंस आउट ऑफ द यू नो आउट ऑफ देयर माइंड बॉगलिंग परफॉर्मेंसेस. शाहिद और श्रद्धा, तब्बू का लाइफ का बेस्ट परफॉर्मेंस आई थी. एंड इस फिल्म जहाँ के मतलब कश्मीर के बारे में बहुत सारी फिल्में देखी हैं, लेकिन कश्मीर को भी हमने अंदर से नहीं देखा. कश्मीर के बारे में हमने बहुत पढ़ा भी नहीं, ना न्यूज़ में देखते हैं. न्यूज़ में अक्सर जब देखते हैं तो टेररिज्म या यू नो यही कहानियाँ देखते हैं, कभी उसको अंदर से हमने देखा नहीं है कश्मीर को. तो इस फिल्म के ज़रिए मैं भी देख पाया, और इस और ये जो फिल्म बनी है उससे ऑडियंस को भी पता चलेगा कि एक्चुअली कश्मीर में है क्या. और बहुत खूबसूरत लव स्टोरी है, ट्रेजिडी है. बहुत सारी यादें हैं और बहुत गहरी यादें हैं. सारी तो आज नहीं बता पाऊँगी, लेकिन गर्मी की यादें हैं, भोपाल की यादें हैं, म्यूज़िक की यादें हैं, और हर वीकेंड को कव्वाली और गज़ल की महफिल की यादें हैं, और एक बहुत अच्छी फिल्म और एक बहुत अच्छे रोल की यादें. I think Shahid looks great bald. Vishal makes all his actors go bald. No, even Saif, he made him go bald. And now he's made Shahid also go bald. And I think Shahid is looking great. Shraddha also looks beautiful. I haven't watched the film yet, but I'm sure they've given fantastic performances. Actually, for a film like Heather, we believe this is the perfect release plan. Because humne bahut hi plan karke, chun chun ke, we've picked the screens.
we picked it based on where the audiences for a film like this are, and we're very confident that this is a correct release strategy for the film. I'm very proud of his performance, and I think it's an explosive film, one of Vishal's best. मेरे ख्याल में तीनों की अपनी अपनी इम्पोर्टेंस है, लेकिन जो मौजूदा फिल्म जो अभी रिलीज़ हो रही है उसकी अपनी एक इम्पोर्टेंस है, जो जब आप फिल्म देखेंगे तो आपको एहसास होगा जिन हालात में वो हिंदुस्तान के जिस हालात को इस वक्त रिप्रेजेंट किया गया है फिल्म के अंदर। हैमलेट की कहानी के अलावा मेरा ख्याल है वो बहुत अहम है।